दोस्तों को नमस्कार, आदाब और सत श्री अकाल। दोस्तों, यह स्मॉल नॉटवीड के नाम से इस पौधे को जाना जाता है। स्मॉल नॉटवीड का पारंपरिक औषधीय प्रयोग खांसी, ब्रोंकाइटिस, पेट के विकार, निमोनिया और त्वचा संबंधी समस्याओं में फ़ायदेमंद है। इसमें एंटीबैक्टीरियल, एंटीऑक्सीडेंट और सूजन रोधी गुण पाए जाते हैं। भारत में इसकी पत्तियों की सब्जी के रूप में और पंचांग का उपयोग काढ़े या चूर्ण के रूप में किया जाता है। पौधे कुछ इस तरह से होते हैं। इसके गुलाबी फूल हैं, इस तरह से फैले हुए हैं सब ज़मीन पर। थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो।